अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद ऐश। जी आज मैं आपको बताऊंगी काली खांसी का इलाज। अक्सर जब ना लोगों को सर्दियों में काली खांसी हो जाती है, सर्दियों में क्या गर्मियों में बाद लोगों का सीना ख़राब हो जाता है। खांसी बहुत ज़्यादा एक अजीब आवाज़ के साथ जो होती है, उस खांसी के लिए है कि आपने अजवाइन ले लेनी है, थोड़ी सी अजवाइन ले लें, ठीक है, और थोड़ा सा उसमें नमक डालेंगे। आप इन दोनों चीज़ों को आप मिक्स करके पीस लेंगे, ठीक है। पीसने के बाद आपने जो है थोड़ा सा चुटकी के साथ एक चुटकी ले लेनी है और इसमें शहद मिक्स कर लेना है और आपने इसे दिन में 2 से 3 बार जो है वो चटाना है जिस बंदे को काली खांसी हो रही है, ठीक है। थोड़ी सी अजवाइन लेके नमक मिला के उसमें शहद मिक्स करके आपने दिन में 2 से 3 बार। उसके अलावा जी आप दिन में ताज़ा दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे भी जो काली खांसी में काफ़ी फ़र्क पड़ेगा आपको।